फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे डेक्स्ट्रो प्लस डेक्स्ट्रोमेथफेन हाइड्रोब्रोमाइड की कि बच्चे को आप कैसे दे सकते हैं और किस तरीके से काम करती है। काफ़ी अच्छी दवा है। बच्चे को अगर लगातार और तेज़ खांसी आती है तो तुरंत रिलीफ करवाती है। आप बच्चे को जब भी ये दवाई दें, आपको 5 मिनट तक पानी बिल्कुल भी नहीं देना है। 5 मिनट्स के बाद ही आप बच्चे को वाटर दे सकते हैं। खांसी आना, छाती से आवाज़ आना, नाक बंद होना या बेबी को अधिक खांसी चल रही है या कुछ गलत खाने की वजह से लगातार बच्चे को खांसी आती है तो आप ये दवा दे सकते हैं। ब्रेन में खांसी की गति को कम करता है। काफ़ी अच्छी दवा है। आप देखेंगे आपको मेडिकल स्टोर्स पर मिल जाएगी। 55 रुपीज़ में है। इसकी एक्सपायरी डेट अप्रैल 2023 है। यहाँ आप देख सकते हैं। शेक वेल बिफोर यूज़। आप जब भी बच्चे को दवा दें, दवाई को अच्छे से इस तरीके से शेक कर लीजिए, हिला लीजिए ताकि दवा अच्छे से मिक्स हो जाए, उसके बाद ही दें। आपको ये बात और ध्यान रखनी है कि आप बच्चे को जब भी दवाई दें डॉक्टर से पूछ कर ही दें। डॉक्टर की परमिशन के बिना ये दवाई को बिल्कुल भी ना दें, क्योंकि बच्चे को डॉक्टर अपने उनकी वेट और एज के अकॉर्डिंग बताते हैं कि बच्चे को कितनी ml देना है, कितने दिनों तक देना है, 4 दिन तक या 5 दिन तक या 1 हफ्ते तक देना है। आप कोर्स पूरा करें, जो डॉक्टर बताते हैं उस हिसाब से ही आप दें। और इसको तेज़ लाइट में और तेज़ सूर्य की किरणें पड़ने वाली जगह पर बिल्कुल भी ना रखें और इसको फ्रिज में भी नहीं रखना है। आप ये ध्यान रखिए। थैंक यू वॉचिंग दिस।